So hi everyone, welcome to the third lecture. And as you can see on your screen, we're gonna start with the Carnatic Wars today. And these were the reference pages which you can read. Spectrum say chapter 3, and in Spectrum specifically, you can start from page number 44, 45, 46. Ignore 48, sorry, ignore 47 because it contains majority portion of राइज एंड फॉल ऑफ डुप्लेक्स. इसकी कोई ज़रूरत नहीं है. 47 एंड 48 पेज यू कैन रेफर, लाइक यू कैन इग्नोर. लाइक इफ यू हैव टू मच टाइम, स्पेयर टाइम, देन यू कैन रीड अबाउट दिस इंडिविजुअल पर्सन. बट फॉर टुडेज क्लास यू कैन डायरेक्टली रेफर 44, 45, 46 पेज, देन 48, 49, 50 एंड 51. सो दिस इज द प्रीफिक्स, इसको आप पढ़ सकते हो फ्रॉम स्पेक्ट्रम. दिस इज राजीव अहिर. And apart from this, in today's class, we'll start with a bit of a preface. Ki what causes the Carnatic War between French and British? And we'll start with the preface. Then we'll have Carnatic Wars. And at the end, we're gonna discuss, we'll start with a discussion of individual territories across India, and in this very first territory would be Bengal. So we'll close on the timelines of Bengal's different rulers and how British expanded their territory in Bengal. Who were the Mughal rulers? What were the reasons? A short timeline. We're gonna discuss that, and on that we're gonna close our today's lecture. So to start with the Carnatic War, please write down. The very first topic. So just to give you a preface, just write down. Anglo-French rivalry. Sorry. Which is also known as the Carnatic Wars, the famous Carnatic Wars. So in this, as a preface, just write down. Chingilij Khan. We discussed about him in the previous lectures. Also known as Asaf Jah of Hyderabad. So, Chingilij Khan. Also known as Nizam उल मुल्क असफ जाह वॉज अ नोबल ऑफ तुरानी ग्रुप इन मुगल एम्पायर. ही वॉज तुरानी. वी डिस्कस अबाउट द डिफरेंट नोबल्स बिलोंगिंग टू डिफरेंट रीजन्स अक्रॉस द वर्ल्ड. सो देवर तुरानीज. ही वॉज स्पेसिफिकली तुरानी एंड देवर लाइक मैनी अदर्स लाइक तुरानी अफगान्स ईरानी. Iranis were there, Afghans were there, Afghani. Then you have Turani and the native ones called Hindustani. So this we discussed in the last class. So just I'm writing here, taki aap log isko refer kar sako. So Chingilij Khan was also known as Nizam ul Mulk Asaf Jah, and he was a Turani in Mughal Empire as a noble. Please write down. In between 1730 to 1752, he was the Viceroy of Deccan. So I'm just gonna write here. Between 1730, this is 3, to 1752, he was the Viceroy of Deccan. Deccan's Viceroy. Please write down. He supported Muhammad Shah in the killing of Sayyid brothers, which we discussed in our last lecture. Please write. In return, after killing the Sayyid brothers, in return, he was offered the post of Wazir in Mughal Empire of Delhi. As a Wazir of Delhi, he tried to reform the corrupt Mughal administration, but earned many enemies for himself.
प्लीज कंटिन्यू. डिसगस्टेड विद द सस्पिशियस नेचर ऑफ मुगल एम्परर ही डिसाइडेड टू परस्यू हिज ओन एम्बिशंस. In 1724, he killed Governor of Deccan, Mubariz Khan, so I'll just rub this. In 1724, he killed the Governor of Deccan, Mubariz Khan. The spelling is right there. In the Battle of Kheda. Battle of Kheda. And established Asaf Jahi dynasty in Hyderabad. And established Asaf Jahi dynasty in Hyderabad. So this was the preface which you have to keep in mind, because abhi jaise hi hum lecture proceed karenge, you will get a context ki from where and how the mixing up of Europeans and the native rulers, like interference of Europeans in the local political scenarios started. So wahan pe aapko thoda iska preface yaad rehna hai taki aap You can understand the concept in a better way. So this was just a preface. Now write down Carnatic Wars. Give a heading as Carnatic Wars. So give the heading Carnatic Wars. In this, start with the basic definition of Carnatic. So Carnatic was the Coromandel coast and its hinterland. So basically in south, like if I just draw the map, this area was known as the Carnatic area. Because it was around the Coromandel coast. Write down. It was the one of the province which was also known as the Suba, S-U-B-A, in native language, and in English it is known as province. As you must, मतलब आप लोगों को पता होगा कि province अलग-अलग थे पूरे across India में. जैसे किसी empire के under there used to be many provinces, so it was one of the province. And in native language it was called as Suba, S-U-B-A. So it was, please write down, it was one of the provinces or province of the Mughal India. Just next, please write. Just as in practice, the Nizam has become independent of Delhi, so did the governor of Carnatic. He freed himself from the control of Mughal ruler and made his office hereditary. So we are specifically talking about the Carnatic area. And the Nizam and the governors were incorporated in this. So the last point we wrote, that he freed himself from the control of Mughal ruler and made his office hereditary. Next you write, accordingly Sadat Ullah Khan, I'll just write in spelling, Sadat Ullah Khan, appointed his nephew Dost Ali as the next successor. But meanwhile Marathas invaded Carnatic area and killed Dost Ali and took his son-in-law Chanda Sahib as prisoner to Satara. So Sadatullah Khan appointed his successor as Dost Ali, who was his nephew. But Maratha invaded
एंड किल्ड दोस्त अली एंड टुक हिज सन इन लॉ चंदा साहिब बैक टू सतारा एज प्रिजनर. मीनवाइल अनवरुद्दीन बिकेम द नवाब ऑफ कर्नाटक. सो वंस जब एग्जिस्टिंग सारे रूलर्स को इधर उधर करना पड़ा आफ्टर अ वॉर और समथिंग, तो द नेक्स्ट इन लाइन वॉज अनवरुद्दीन. एंड ही बिकेम द नवाब ऑफ कर्नाटक. प्लीज राइट नेक्स्ट. लेटर चंदा साहिब वॉज रिलीज फ्रॉम द मराठा कैप्टिविटी. दिस यू कैन रेफर. लेटर चंदा साहिब वॉज रिलीज फ्रॉम मराठा कैप्टिविटी आफ्टर विच द अफेयर्स ऑफ कर्नाटक स्टार्टेड टू डिटोरिएट. वाई? बिकॉज देयर वॉज सिंपल कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन चंदा साहिब एंड द एग्जिस्टिंग, मतलब द रूलर हु रिप्लेस द एग्जिस्टिंग हायरार्की अनवरुद्दीन. सो यू कैन राइट हियर एज वर्सेस, विच विल इवेंचुअली बिकम द रीजन की वाई देयर वॉज अ केओस फ्रॉम ब्रिटिश एंड फ्रेंच बिकॉज ऑफ द इंटरनल फ्यूडी, बिकॉज ऑफ इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट अमंग द डिफरेंट रूलर्स. सो I'm just repeating. Later, the Chanda Sahib was released from the Maratha captivity, after which the affairs of Carnatic started to deteriorate, which provided an opportunity to European trading companies to directly intervene in Carnatic politics. So, please mark this down as one of the most primary reasons. As why and how the European companies were able to intervene in the local politics. Next, you write. For next 20 to 23 years, English and French remained embroidered in bitter war, popularly known as the Carnatic Wars. So this has some prefix. मतलब इसकी कोई background story थी, वो story ये थी. Primary reasons जब British and French both were involved in the, both were intervening in the local rulers conflict. Right. So this was the background. And please write down the first Carnatic War. Write down the very first Carnatic War, 1742 to 1748. In this, please write down the War of Austrian Succession. Austrian Succession, which started on 20th October 1740, after the death of Charles VI. So I'll just repeat, the War of Austrian Succession, which started on the 20th Austrian Succession. Which started on 20th October 1740 after the death of Charles VI. In this, after the death, Britain supported the claim of Maria Theresa. So I'm just not gonna Maria Theresa idhar likhte hain. She was supported by Britain. And France supported the claim of Charles Albert. So here in verses I'll write Charles Albert, LBERT, and he was supported by France. So this was the primary reason of the very first Carnatic War. Okay. Next you write, the outbreak of war found reflection in India also, and two companies started to fight with each other. Matlab Austria ke succession ka war kisi ek part of world mein hua, तो उसका इम्पैक्ट विच इज वेरी मच ऑब्वियस इंडिया के सब कॉन्टिनेंट्स में भी होना स्टार्ट हुआ. ठीक है, दिस वॉज द मेन क्रक्स. नेक्स्ट यू राइट, फ्रेंच गवर्नर डुप्लेक्स, हियर आई एम राइटिंग फ्रेंच गवर्नर डुप्लेक्स, जिसके बारे में मैंने अभी सबसे पहले लिखा था कि कौन से पेज पे क्या है, उसमें डुप्लेक्स के बारे में भी है. सो इफ यू हैव स्पेयर टाइम यू कैन रीड अबाउट हिम.
He was French. French governor Dupleix attacked on Madras as such, and Dupleix from France attacked Madras and caused the defeat of British. Defeated, or you can say the British surrendered. Surrendered. British. After this, please write. However, the end of the Austrian War of Succession ended the First Carnatic War with the Treaty of Aix-la-Chapelle. So, जहाँ पे फर्स्ट वॉर ऑफ ऑस्ट्रियन खत्म हुआ वहाँ पे एक ट्रीटी साइन हुई बिटवीन ब्रिटिश एंड फ्रेंच नोन एज एक्स ला चैपेल. सो इस ट्रीटी के बेसिस पे क्या था, इस अकॉर्डिंग टू दिस ट्रीटी ब्रिटिश वॉन नोवा स्कॉटिया ऑफ कैनेडा. नोवा स्कॉटिया आप सर्च करो तो अभी भी आपको उस पर मिल जाएगा, कैनेडा में काफी फेमस जगह है नोवा स्कॉटिया इन कैनेडा. एंड फ्रेंच वॉन द कार्नेटिक रीजन इन इंडिया. तो इसके बेसिस पे क्या हुआ, आफ्टर द ट्रीटी द स्टेटस क्वो वॉज मेंटेन्ड. मतलब ड्यूरिंग द होल वॉर नोवा स्कॉटिया इन कैनेडा वॉज बॉर्न बाय ब्रिटेन, एंड बिकॉज मद्रास पे इम्पैक्ट हुआ था तो फ्रेंच ने ये जीत लिया था कार्नेटिक एरिया. सो फ्रेंच वॉन मद्रास. बट आफ्टर दिस ट्रीटी स्टेटस को होता है कि जैसे ब्रिटेन ने नोवा स्कोटिया लिया और फ्रेंच ने मद्रास लिया, तो दोनों ने अपनी जो भी टेरिटरी ऑक्यूपाई करी वो वापस कर दी एज अ पीस एग्रीमेंट. सो दिस वॉज द एंड. सो वेरी फर्स्ट कार्नेटिक वॉर द रीजन द अटैक दिस वॉज द रीजन दिस वॉज द अटैक दिस वॉज द कंक्लूजन डिफीट एंड दिस वॉज द ट्रीटी. सो चार पार्ट में इसको डिवाइड करके आप इजिली इसको याद कर सकते हो, विच विल बी वेरी बेनिफिशियल. एक फ्लो चार्ट की तरह ही है, राइट. सो दिस वॉज ऑल अबाउट द फर्स्ट कार्नेटिक वॉर. नाउ द सेकेंड कार्नेटिक वॉर. Is right. The second Carnatic War between 1749 to 1754. So here you write second Carnatic War '1749 to '54. So in this you have to understand it in a very like two regions were involved. सो मैं दो टेरिटरीज में इसको डिस्ट्रीब्यूट करूंगा. वन वॉज द हैदराबाद एंड अनदर वॉज योर कर्नाटिक एरिया. सो लास्ट फर्स्ट वॉर में हमें पता लग गया था कि फ्रेंच जीता था डुप्लेक्स की लीडरशिप में, ठीक है. बट स्टेटस को हुआ तो वापस ब्रिटेन को चली गई थी एरिया. आई एम टॉकिंग अबाउट दिस कर्नाटिक एरिया. तो अभी सेकेंड कर्नाटिक वॉर में हैदराबाद और कर्नाटिक एरिया टू एरियाज वर इन्वॉल्व. अभी इसमें क्या फ्लो होता है वो आई विल टेल यू, ठीक है. सो हैदराबाद का प्रीफेस क्या था कि आसफ जाह डाइड इन 1748. द निज़ाम जिसके बारे में हमने पहले पढ़ा था किलीज खान निज़ामुल मुल्क, ही डाइड इन आसफ जाह डाइड इन 1748. सो आई विल जस्ट राइट डी विच मीन्स डाइड 1748, ठीक है. एंड आफ्टर हिज डेथ देयर वर टू कंटेस्टेंट फॉर द पोस्ट ऑफ हैदराबाद. मतलब इसके मरने के बाद किसी को तो रिप्लेस करना था. सो देयर वर प्राइमरीली टू पर्सन. वन वॉज द मुजफ्फर जंग एंड नासिर जंग. ये नासिर जंग को ब्रिटेन का सपोर्ट था, ब्रिटिश सपोर्ट,
और इस भाई को फ्रेंच। अभी देखो मॉडर्न टाइम के हिसाब से अगर आप कोई भी कॉन्फ्लिक्ट जोन देखोगे वहां पे भी आज के टाइम पे दो सुपर पावर्स हैं, वन इज योर यूएसए वर्सेस रशिया, राइट। सो अगर आप कहीं का भी एग्जांपल ले लो, अगर आप सीरिया का एग्जांपल ले लो, तो तुर्की और जो कुर्डिश पीपल है उसमें रशिया और यूएसए भी इन्वॉल्व है वन वे और दी अनदर। तो ये तो मॉडर्न टाइम्स के हीरो हैं, उस टाइम पे दो ही थे, फ्रेंच और ब्रिटिश। तो अभी टू पीपल वर द कंटेस्टेंट हु कैन टेक द थ्रोन ऑफ हैदराबाद आफ्टर द डेथ ऑफ आसफ जाह। सो मुजफ्फर जंग वॉज सपोर्टेड बाई फ्रेंच एंड नाजिर जंग वॉज सपोर्टेड बाई ब्रिटिश, राइट। और कार्नेटिक में क्या हो रहा था, कार्नेटिक में ये सीन था कि बैटल ऑफ अंबर हुआ था, बैटल ऑफ अंबेर हैपन, जिसमें फ्रेंच वर्सेस अनवरुद्दीन जो कार्नेटिक में लास्ट रूलर बना था जब मराठास इसको लेके चले गए थे चंदा साहिब को, तो उस टाइम इसमें हुआ था आपका बैटल ऑफ अंबेर जिसमें फ्रेंच वर्सेस अनवरुद्दीन था, ठीक है। अब ही गॉट किल्ड एंड अनवरुद्दीन डाइड इन 1799, ठीक है। यहाँ तक की कहानी क्लियर है। आसफ जाह हैदराबाद में मर गया 1748 में, और कार्नेटिक में बैटल ऑफ अंबेर में फ्रेंच ने अनवरुद्दीन को मार दिया 1799 में। अब यहाँ पे भी दो बंदे थे हु कुड टेक द थ्रोन, वन वॉज द चंदा साहिब जो कि रिटर्न ऑफ खलनायक मराठा के उससे आया था, ही वॉज सपोर्टेड बाय फ्रेंच, राइट। एंड द अनदर वन वॉज मोहम्मद अली, अनवरुद्दीन का सन, मोहम्मद, आई विल जस्ट राइट MD, यू कैन राइट डाउन ऑन योर इन योर नोट्स, मोहम्मद अली, एंड ही वॉज सपोर्टेड बाय ब्रिटिश। तो यहाँ पे भी कॉन्फ्लिक्ट पूरा राइज था, ठीक है। ये आप लोग नोट कर लो, ये शॉर्ट फॉर्मेट में इजीली याद रखने लायक है कि असफ जाह, मुजफ्फर जंग, नासिर जंग, देन यू हैव अनवरुद्दीन, चंदा साहिब एंड मोहम्मद अली। ब्रिटिश फ्रेंच, ब्रिटिश फ्रेंच दोनों जगह थे, ठीक है। वंस यू राइट दिस डाउन, सो अंडर हैदराबाद, यू राइट अंडर हैदराबाद, यू कैन राइट इन 1748 निजाम असफ जाह डाइड आफ्टर विच द वॉर ऑफ सक्सेशन स्टार्टेड बिटवीन टू, मुजफ्फर जंग एंड नासिर जंग, ठीक है। एज नोट्स यू कैन राइट दिस डाउन, राइट। नेक्स्ट पॉइंट यू राइट इन हैदराबाद फ्रेंच वर सक्सेसफुल इन द एलिविएशन ऑफ मुजफ्फर जंग एज ए निज़ाम, मतलब ये किंग बना विद द हेल्प ऑफ फ्रेंच, ठीक है। और हेयर इन कार्नेटिक यू कैन सिंपली राइट 1749 दिस बैटल हैपन्ड, दिस इज 1749। सो इन 1749 फ्रेंच किल्ड अनवरुद्दीन इन द बैटल ऑफ अंबेर एंड फ्रेंच सपोर्टेड चंदा साहिब अगेंस्ट द ब्रिटिश सपोर्ट ऑफ अगेंस्ट द ब्रिटिश सपोर्टर्स ऑफ मोहम्मद अली। तो इधर का हमें पता है कौन किंग निकला, मुजफ्फर जंग, बट इधर फाइनलाइज नहीं हुआ था कि कौन रूल करेगा। तो अभी आई एम गोना ड्रॉ सर्टेन डायग्राम्स। इस कॉन्फ्लिक्ट की वजह से यहाँ पे इट लेड टू द आउटब्रेक ऑफ सेकेंड कार्नेटिक वॉर। तो अभी इसको थोड़ा अच्छे से समझेंगे बिकॉज इसमें द वेरी फेमस रॉबर्ट क्लाइव विल ऑल्सो जम्प इन। तो उसका क्या रोल है, कैसे आया वो हमें देखना ज़रूरी है बिकॉज इट विल इवेंचुअली शोज अस कि क्या कैरेक्टर थे। एंड मतलब ऐसा नहीं था कि कंपनी आई और ऑल ऑफ अ सडन दे रूल्ड, आई मीन देर वर सर्टनली सम पीपल हु शो ट्रिमेंडस कैरेक्टर, लीडरशिप एंड करेज। सो अभी क्या हुआ कि आपका कर्नाटक एरिया में, ठीक है, योर कैपिटल इज आरकॉट, योर हैव कैपिटल नेम्ड एज आरकॉट, ARCOT, ठीक है। और फ्रेंच जीता था भाई
तो तुम्हारा चंदा साहिब आ गया, राइट? दिस इज चंदा साहिब प्लस एफ, एफ मीन्स फ्रेंच, ठीक है? स्टोरी की तरह चलेगा तो थोड़ा साथ में रहना मेरे, ठीक है? कैपिटल था चंदा साहिब, वॉज सपोर्टेड बाय फ्रेंच एंड हेयर मोहम्मद अली, ठीक है, वॉज इन त्रिचनपली। मोहम्मद अली अनवरुद्दीन का बेटा, सपोर्टेड बाय ब्रिटिश, सन ऑफ अनवरुद्दीन, राइट? ये था त्रिचनपली में, त्रिचनपली। सो द वेरी फर्स्ट एक्शन दैट हैपेंड, दिस वॉज द वेरी फर्स्ट स्टेप इन विच वॉट हैपेंड, चंदा साहिब, आई एम जस्ट राइटिंग द एक्रोनिम्स, सी एस प्लस एफ मीन्स फ्रेंच, अटैक्ड त्रिचनपली टू डिफीट मोहम्मद अली, ठीक है? बट यहां से ये चले इस पे अटैक करने के लिए, ब्रिटिशर्स ने करा क्या करा, सेकेंड पार्ट साइमल्टेनियसली, द सेकेंड, ये 1 2 3 4 टोटल चार लाइंस में और चार पॉइंट्स में खत्म होगा, तो वन से क्या है तुम्हें क्रोनोलॉजी समझ में आ जाएगी। तो पहले में चंदा साहिब प्लस फ्रेंच ने मोहम्मद अली की तरफ चार्ज करना स्टार्ट करा त्रिचनपली में, और साइमल्टेनियसली यहां से यू हैड अ स्टार्टिंग ऑफ सीज ऑफ आरकोट, सीज ऑफ आरकोट, ठीक है, विच वॉज लेड बाय अ वेरी यंग सोल्जर रॉबर्ट क्लाइव, अंडर द जनरल ऑफ, मतलब ये यंग सोल्जर था, राइट? और इसका जो जनरल था वो था सॉन्डर्स, तो एक स्टेप यहां हुआ, दूसरा स्टेप यहां से ये जाए, आई जस्ट मार्क दिस डाउन, ठीक है? पहले चंदा साहिब फ्रेंच के संग इधर मार्क करने जा रहे थे, यहां से काउंटर आ गया पहले सीज ऑफ आरकॉट के लिए, जिसको रॉबर्ट क्लाइव लीड कर रहा था अंडर द जनरलशिप, अंडर द जनरल और द कमांड ऑफ सॉन्डर्स। तीसरे में क्या हुआ, जब फ्रेंच और चंदा साहिब को पता लगा कि अभी तुम ये ऐसे समझो ये आरकॉट है, ठीक है, ये लोग यहां से यहां गए और ये लोग यहां आ गए, तो पहली जो रिंग है तुम्हारी ब्रिटिश की है, जिसमें रॉबर्ट क्लाइव प्लस ब्रिटिश, करेक्ट? ये तुम्हारी पहली रिंग है। जब ये यहां पहुंच गए तो इनको पता लगा कि आरकॉट पे हमला हुआ है, तो दे रिटर्न बैक, दिस इज द थर्ड। फ्रेंच एंड चंदा साहिब डाइवर्टेड बैक टू सेव आरकॉट। तो ये तुम्हारा पहला रीजन ब्रिटिश के साथ था, अब तुम्हारे यहां पे फ्रेंच और चंदा साहिब आ गए आरकॉट को बचाने, सो दिस इज योर सेकेंड रिंग, ठीक है? रॉबर्ट क्लाइव ने यहां पे अटैक कर दिया, ये तुम्हारी पहली रिंग है। इसके बाद तुम्हारे चंदा साहिब और फ्रेंच आए, वो सेकेंड रिंग हो गई। तीसरे रिंग में सॉन्डर्स ने बैकअप भेज दिया रॉबर्ट क्लाइव के लिए, ही सेंट अ बैकअप टू सपोर्ट रॉबर्ट क्लाइव। सो यू कैन सी एफ फ्रेंच वॉज इन बिटवीन अलॉन्ग विद चंदा साहिब, यहां पे ब्रिटिश, यहां पे ब्रिटिश, यहां से और यहां से बुरी तरह पिटाई हुई फ्रेंच की, ठीक है? सो दिस इज योर फोर्थ। सो यू हैव वन, देन यू हैव टू, देन यू हैव थ्री एंड देन यू हैव फोर, ठीक है? ये थोड़ी पूरी पिक्चर की तरह चला है और इसी में हमारी पूरी सेकेंड कार्नेटिक वॉर खत्म हो जाएगी। नाउ राइट डाउन, एज सून एज दिस हैपन्ड, वेरी फर्स्ट स्टेप, राइट? यू जस्ट राइट डाउन, इन द बिगनिंग ब्रिटिश रिस्पॉन्स वॉज डिफेंसिव, बट न्यू जनरल केम टू इंडिया एंड ही फेल्ट द एक्शन ऑफ सम एक्टिविटी। एट दिस टाइम अ यंग क्लर्क रॉबर्ट क्लाइव वॉलंटियर टू फाइट एंड सजेस्टेड टू क्रिएट अ डाइवर्जन बाय अटैकिंग एन आरकोट, विच वॉज द कैपिटल ऑफ
Carnatic. Now, siege of Arcot, quote unquote. Robert Clive was young captain who attempted to siege Arcot with 200 Europeans. This happened with only 200 soldiers. 200 soldiers. जो कि रॉबर्ट क्लाइव लेके गया था. सो सीज ऑफ आर्कॉट, रॉबर्ट क्लाइव वॉज यंग कैप्टन हु अटेम्प्टेड टू सीज आर्कॉट विद 200 यूरोपियंस एंड 300 इंडियन सोल्जर्स. 200 सोल्जर्स हु वर यूरोपियंस एंड प्लस ही हैड 300 इंडियन सोल्जर्स. टोटल 500. ऑलराइट. But next you write, but in turn of event he himself was besieged by the French and Chanda Sahib forces. So there was a conflict and battle which was going in this first ring. Clyde inspired his army and fought till the 53rd day when British support finally came and they defeated French and killed Chanda Sahib. ये वाला जो तुम्हारी पहली fight है ना first ring की, this happened for 53 days and with mere total 500 soldiers Robert Clive fought, ladai kari, hara nahi, and 53 days tak usne ladai kari. 53 days ke baad Saunders ka backup aaya and which created the second ring, and then eventually French and Chanda Sahib were defeated. Theek hai. After this defeat there was a treaty signed as called as Treaty of Pondicherry. So write down. So you write down Treaty of Pondicherry 1764. Treaty of Pondi. I'm just writing Pond. Okay, I'll just write full Pondicherry. 1764. Please write. Since British were victorious in Carnatic, they set the tone of this treaty. Well, obviously, जो जीतता है वही treaty set करता है. And as per the terms of treaty, French were forced to call back Dupleix from India, but they were allowed to continue their influence on Hyderabad. Dupleix के rule में ही सब कुछ हो रहा था, तो British forced French to call back Dupleix. And at the same time, they allowed French to rule Hyderabad. Asaf Jah ke baad jo bhi ruler tha, usne continue kara. But French ka rule tha Hyderabad mein. Theek hai, this was the Treaty of Pondicherry. Now, the third Carnatic War. Third Carnatic War happened 1758 to 63. Please write. Third Carnatic War 1758 to 63. Please write. 7 years war broke out between the France and British. 7 years was from 1756 to 63. 7 year war. Please write. पूछ सकते हैं एग्जाम में, पता होना चाहिए आपको थोड़ा कि 7 years war किस Carnatic War का पार्ट था, तो एक जनरल नॉलेज है. 7 year war broke out between France and British from 1756 to 1763. In all, it was a continuation to establish their imperial rule. The hegemony also got reflection in India also. So, in third, British was represented by Sir Eyre Coote. British ki side se, you had Sir Eyre, E-Y-R-E, Coote. And France ki side se, Count Dulally. France, we had Count Dulally.
मतलब ये तभी आया जब आपका डुप्लेक्स वापस चला गया था, सो इट्स क्वाइट ऑब्वियस. एंड दे फॉट अ बैटल ऑफ वॉन्डी वॉश, वेरी फेमस बैटल ऑफ वॉन्डी वॉश इन 1760, बैटल ऑफ वॉन्डी वॉश विच वॉज इवेंचुअली वॉन बाय द ब्रिटिश. विनर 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 चिकन डिनर वाला नहीं है ये, विनर वर ब्रिटिश. ठीक है, सिंपल मैप से याद रखोगे तो बेटर होगा, फटाफट याद हो जाएगा. प्लीज राइट. इन दिस वॉर फ्रेंच लॉस्ट चंद्रनगर एंड नॉर्दर्न सिरकार टू ब्रिटिश. फ्रेंच हार गए चंद्रनगर एंड नॉर्दर्न सरकार टू ब्रिटिश. बैटल ऑफ वॉन्डी वॉश पुट एन एंड टू फ्रेंच एम्बिशंस इन क्रिएटिंग द कॉलोनियल एम्पायर इन इंडिया. नेक्स्ट यू राइट द ट्रीटी ऑफ पेरिस. ट्रीटी ऑफ पेरिस 1763, 1763 ट्रीटी ऑफ पेरिस. राइटिंग समझ में नहीं आया तो बता देना. ट्रीटी ऑफ पेरिस 1763 वॉज साइन एंड एज पर द ट्रीटी चंद्रनगर एंड पौंडी वर रिस्टोर्ड टू फ्रेंच एंड ऑल्सो एंड ऑल द टेरिटरीज प्रायर टू 1749. मतलब ये साथ में पौंडी वापस मिल गया प्लस पौंडी अलॉन्ग विथ ऑल द टेरिटरीज बिफोर 1749 से पहले की जितनी भी टेरिटरीज थी जो फ्रेंच के पास थी वो सारे वापस मिल गए फ्रेंच को. बट प्राइमरीली यही थे बिकॉज ये जीता था ब्रिटिश ने, ये और पौंडी फ्रेंच को वापस दे दिया. दो द फ्रेंच वर अलाउड टू कंटिन्यू देयर ट्रेड एंड रिटेन देयर ट्रेडिंग सेंटर्स बट दे हैड टू एक्सेप्ट ब्रिटिश प्रोटेक्टोरेट. मतलब रूल मान लो, या होता है ना कि गॉडफादर ब्रिटिश ही है. ठीक है, सो दिस वॉज द कंडीशन. आई एम रिपीटिंग द लास्ट पॉइंट. दो द फ्रेंच वर अलाउड टू कंटिन्यू देयर ट्रेड एंड रिटेन देयर ट्रेडिंग सेंटर्स दे हैड टू एक्सेप्ट ब्रिटिश प्रोटेक्टोरेट इन इंडिया. फ्रेंच ऑल्सो एग्रीड नॉट टू इंटरफेयर इन पॉलिटिकल अफेयर्स ऑफ इंडिया. टेरिटरीज देने के बदले दो प्राइमरी एग्रीमेंट हुए. वन वॉज दैट येस फ्रेंच हैज टू एक्सेप्ट कि ब्रिटिश इज द प्रोटेक्टोरेट ऑफ इंडिया, एंड देन सेकेंडली फ्रेंच विल नॉट इंटरफेयर इन एनी ऑफ द पॉलिटिकल अफेयर्स ऑफ इंडिया. दिस वॉज द एग्रीमेंट. नाउ राइट डाउन द पॉसिबल रीजन्स और द फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल फॉर द फ्रेंच डिफीट. दीज वर द थ्री कैनेटिक वॉर्स. आई होप यू आर एबल टू अंडरस्टैंड एंड यू आर एबल टू राइट ऑल द क्रूशियल पॉइंट्स एज नोट्स. ठीक है, रेफरेंस बुक का पहले दे दिया है तो यहाँ से पढ़ो, समझो, जानो. ईजी लैंग्वेज में कुछ प्रॉब्लम नहीं है. और इसी के कॉन्टेक्स्ट के अराउंड जो भी पॉइंट्स हैं जस्ट गो एंड रीड इट फ्रॉम द बुक. राइट, सो राइट डाउन द नेक्स्ट टॉपिक. फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल फॉर फ्रेंच डिफीट. फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल फॉर फ्रेंच डिफीट. ठीक है, इन दिस राइट डाउन. फ्रेंच फेस्ड फाइनेंशियल डिफिकल्टीज एट इट वॉज अ गवर्नमेंटल कैंप एट इट वॉज अ गवर्नमेंटल कंपनी. ये हमने पिछले दो क्लासेस में डिस्कस करा था. प्राइवेट एंटिटी की तरह ब्रिटिश काम करती थी और फ्रेंच आपकी पब्लिक एंटिटी की तरह. सो दिस वॉज अ प्राइमरी डिफरेंस. तो यही यहाँ पे भी रीजन आता है कि फ्रेंच फेस्ड द फाइनेंशियल डिफिकल्टीज एट इट वॉज अ गवर्नमेंटल कंपनी एंड फॉर ईच ऑफ द मिलिट्री ऑपरेशन दे हैव टू टेक द परमिशन ऑफ फ्रेंच गवर्नमेंट. मतलब है तो चार्टर ही, तो जो भी इसको ऑपरेशंस करने होते थे वो फ्रेंच गवर्नमेंट नेटिव ऑफ फ्रांस वहाँ से जब तक गो हेड या अप्रूवल नहीं मिलता था तब तक ये अपने किसी भी कॉलोनी में कोई भी एक्शन, इंडिया हो सकता है तुम्हारा और सब एशियन कंट्रीज हो सकते हैं, जितनी भी जगह इनकी कॉलोनीज थी वहाँ पे कोई एक्शन नहीं ले सकते थे. सो ऑब्वियसली एज यू ऑल नो पब्लिक और गवर्नमेंट ऑर्डर्स एंड प्रोसेस इम्प्लीमेंट होने में टाइम लगता है
और रिसोर्सेज का करेंसी रहता है. सो दैट वॉज वन ऑफ द प्राइमरी रीजन. सेकेंड, आफ्टर द कॉल ऑफ डुप्लेक्स, मतलब एज वी ऑल नो, हमने सेकेंड कानेडिक वॉर में पढ़ा था. दिस वॉज वन ऑफ द प्राइमरी ट्रीटी विच वॉज साइंड बाय द फ्रेंच एंड ब्रिटिश अंडर द ट्रीटी ऑफ पॉन्डिचेरी. तो डुप्लेक्स के जाने के बाद, आफ्टर द कॉल ऑफ डुप्लेक्स, न्यू फ्रेंच गवर्नर कैली वॉज रैश एंड एरोगेंट विच एलिनेटेड मैनी ऑफ द फ्रेंच गवर्नमेंट, जिसने बैटल ऑफ आपका वॉन्डी वॉश जो था वो भी हारा. नेक्स्ट पॉइंट, इंग्लिश विक्ट्री इन बैटल ऑफ प्लासी इंश्योर्ड स्मार्ट फ्लो ऑफ वेल्थ एंड एट देयर डिस्पोजल. अभी हम बंगाल में पढ़ेंगे बैटल ऑफ प्लासी. और बैटल ऑफ प्लासी का सबसे प्लस पॉइंट ये था कि जो इंडिया में ब्रिटिश के, लेट मी राइट दिस डाउन, बैटल ऑफ प्लासी. अभी इससे क्या था, जब ब्रिटेन ने ये जीता तो इसके जो फाइनेंशियल क्रंच थे, जिसके लिए इनको ब्रिटेन से पैसे लाने होते थे, जो फाइनेंशियल ब्रिटेन से आते थे, उनकी जगह दे वर एबल टू रेगुलेट देयर ओन इकोनॉमी फ्रॉम द इंटरनल इंडियन ऑपरेशंस ओनली. तो वॉर लड़ने के लिए प्राइमरी आपको इकोनॉमिक रिसोर्सेज चाहिए, उसका जो बैकअप था ब्रिटेन का वॉज फ्रॉम द लोकल इंडियन गवर्नमेंट इटसेल्फ. मतलब ब्रिटेन से पैसे मंगाने की ज़रूरत नहीं थी, जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ यहाँ होती थी इंडिया में वही आपका फाइनेंस करती थी वॉर को. सो इट एक्ट एज अ फाइनेंशियल सपोर्ट इन क्विक टाइम टू द वॉर्स ऑफ ब्रिटिश. द नेक्स्ट पॉइंट, इंग्लिश वर ऑल्सो फार सुपीरियर इन एनर्जी रिसोर्सेज एंड एंथुजियाज्म. मतलब ये एक छोटा वैसा पॉलिटिकल स्टेटमेंट आप लिख सकते हो, ठीक है. सो दीज वर द थ्री कार्नेटिक वॉर्स, द रीजन्स, द ट्रीटीज विच वर साइंड, ऑल दोस. ट्रीटी ऑफ पेरिस भी हो गया, ये भी हो गया, ठीक है. सो अभी व्हाट वील गोना डू आफ्टर दिस, इन कमिंग लेक्चर्स वील गोना स्टार्ट विद द लोकल एरियाज और द रीजन्स विच वर पार्ट ऑफ मुगल्स और सम अदर रीजन्स, बट इवेंचुअली दे हेल्ड अ वेरी यूनिक पोजिशन इन आर मॉडर्न हिस्ट्री. तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, एज वी ऑल मस्ट नो, द ग्रेट बंगाल, काफ़ी कुछ इधर हुआ. सो राइट डाउन बंगाल. सो इन दिस विल जस्ट गोना राइट सम क्रोनोलॉजी, जो कि हम जब कल के लेक्चर में पढ़ेंगे उसमें आपको बहुत क्लियरली चीज़ें समझ में आएंगी कि कब कहाँ कैसे क्या हुआ, राइट. सो फर्स्ट, 1717 टू 1727 यू हैड मुर्शीद कुली खान. मुर्शीद कुली खान एंड ही फाउंडेड दिस बंगाल रीजन ऑटोनोमस फ्रॉम सक्सेस एज अ सक्सेसर ऑफ मुगल एम्पायर. राइट, नाउ आफ्टर हिम सेकेंड, फ्रॉम 1739 टू 56 यू हैव अली वर्दी खान. नाउ आफ्टर दिस यू हैड थर्ड 1756 एज द वॉर ऑफ सक्सेशन. जिसमें इसकी सिस्टर और इसके बेटे के बीच में फाइट थी, वो अभी हम जब बंगाल में पढ़ेंगे आगे तब आई गेट इन टू मोर डिटेल्स. बट इफ यू वॉन्ट टू गेट अ कॉन्टेक्स्ट, आई जस्ट गिव यू द कॉन्टेक्स्ट. इट वॉज द घसीटी बेगम वर्सेस सिराजुद्दौला. सो बेसिकली सॉरी, इट वॉज हिज ग्रैंड सन, अली वर्दीज खान ग्रैंड सन सिराजुद्दौला. एंड हिज डॉटर घसीटी बेगम वर्सेस द डॉटर घसीटी बेगम. ऑल दीज थिंग्स विल स्टडी इन डिटेल्स. सो अभी तो क्रोनोलॉजी समझ रहे हैं. तो इन 1756 ही टुक द एम्पायर.
सिराजुद्दौला, राइट। आफ्टर दिस यू हैव मीर जाफर द वेरी फेमस 1757 260 मीर जाफर। He was the commander of Sirajuddaula and conspired to kill him, which led to the Battle of Plassey. It was a small skirmish, मतलब history में ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ी battle हुई थी। तो मीर जाफर commander था, he was the commander of this Sirajuddaula, Sirajuddaula, और इसके winning reasons में British were very very involved. ब्रिटिश के संग मिलके ही ही डीथ्रोन्ड सिराजुद्दौला, बट ही वॉज ऑल्सो डीथ्रोन्ड, मतलब ब्रिटिश प्लेड देयर पॉलिटिक्स वेरी वेरी गुड। फ्रॉम 1760 टू 63 मीर कासिम। सो दीज आर ऑल लाइक हायरार्की ईयर वाइज। छोटा सा मैप स्टार्टिंग नोट्स में बना लो, फटाफट रिवाइज करने में काम आता है। देन सिक्स्थ पॉइंट इज योर बैटल ऑफ बक्सर 1764। डेट्स उतने ज़रूरी नहीं है यूपीएससी के हिसाब से, बट हाँ आपको क्रोनोलॉजी पता होनी चाहिए। सो यू हैव बैटल ऑफ बक्सर, आई एम जस्ट राइटिंग बी ओ एंड बक्सर, बी ओ एक्स ए आर, राइट। एंड इन सेवेंथ यू हैव ट्रीटी ऑफ अलाहाबाद 1765, यू हैव ट्रीटी ऑफ अलाहाबाद, राइट। सो दिस इज द क्रोनोलॉजी, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में विल स्टडी इन डेप्थ विद द इंट्रोडक्शन, बंगाल क्यों बना, कैसे बना, एंड वाई इट वॉज सो इम्पॉर्टेंट फॉर ऑल द कॉलोनीज, ठीक है। सो वील गोना स्टॉप हेयर। नेक्स्ट क्लास का प्रीफेस दे देता हूँ थोड़ा। इंट्रोडक्शन होगा बंगाल का, देन मर्चेंट बैंकर्स का इन्फ्लुएंस बंगाल में कितना था, देन यू हैव जगत सेठ कि उनका कितना रोल था, कितने ज़्यादा वो फाइनेंस करते थे, ठीक है। द कॉन्सेप्ट ऑफ हुंडी, मनी एक्सचेंज चेक्स जिसको कहते थे हुंडी। देन आफ्टर दिस यस फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड वगैरह हम डिस्कस करेंगे। बुलियन में जो ट्रेड होता था थोड़ा मैं प्रीफेस दूंगा, गोल्ड एंड सिल्वर में कैसे ट्रेड होता था। एंड देन प्राइमरीली विल स्टार्ट विद द बंगाल, विल स्टार्ट विद हिम योर अलीवर्दी खान, देन ऑल द क्रोनोलॉजी विल डिस्कस इन लेंथ। इसके अंदर आपका ब्लैक होल ट्रेजेडी विल डिस्कस द कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ बैटल ऑफ प्लासी। आफ्टर दिस विल डिस्कस लाइक इन बिटवीन वी हैव ट्रीटी ऑफ अलीनगर ऑल्सो, देन यू हैव मीर जाफर, मीर कासिम, बैटल ऑफ बेदारा, ऑल दिस थिंग्स विल स्टडी, एंड ट्रीटी ऑफ अलाहाबाद, एंड देन विल कंक्लूड एट द टू प्राइमरीली ड्यूल सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ब्रिटिश बिगेन एट बंगाल। वन वॉज द फिस्कल एडमिनिस्ट्रेशन विच वॉज नोन एज दीवानी राइट्स, एंड द सेकेंड वॉज द टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन, निज़ामत फंक्शन। ऑल दिस थिंग्स विल स्टडी इन नेक्स्ट क्लास एंड देन विल कंक्लूड, एंड आफ्टर दिस आफ्टर बंगाल विल स्टडी विथ मैसूर। सो आई होप यू लाइक द वीडियो, एंड इफ यू लाइक गिव अस द लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब, एंड आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वन। थैंक यू।